हेलो गाइस, हाय एवरीवन। मैंने अपने नए एक्शन कैमरा के लिए एक काफ़ी टाइम से मैं माइक सर्च कर रहा था, तो फाइनली वो अराइव हो गया है। ओके, सो ये फ्लिपकार्ट से मैंने ऑर्डर किया है। इसके डिस्क्रिप्शन में लिखा है टाइप सी लेवलियर माइक विद नॉइस रिडक्शन फॉर एक्शन 3, एक्शन 4 एंड टाइप सी उसके साथ, पोर्ट के साथ। तो फाइनली ये डिलीवर हो गया है, तो उसको खोलते हैं कि डिलीवरी चेक करते हैं। ये रहा इसका माइक और ये इसका बिल। ई फ्लॉग है ब्रांड का नाम, दिख रहा होगा होपफुली। ई फ्लॉग लिखा है ब्रांड का नाम, यू कैन सी हियर एज वेल। ई फ्लॉग सी टाइप है, जैसा मैंने ढूंढ रहा था। मैं कन्वर्टर नहीं लगाना चाहता था, मैं डायरेक्टली सी टाइप ढूंढ रहा था, और सी टाइप मार्केट में अभी भी कम है। एक्शन कैमरा मुझे मालूम नहीं, जब इतने सारे एक्शन कैमरा सी टाइप में ही आते हैं, तो माइक्स आई डोंट नो अवेलेबल क्यों नहीं है ज़्यादा मार्केट में, और अगर है तो मुझको शायद पता नहीं था। मैंने काफ़ी रिसर्च किया था। एनीवे, ये डिलीवर हो गया है। क्वालिटी तो ठीक ही लग रहा है, लाइक इफ़ नॉट अमेजिंग सो इट्स नॉट बैड आइदर। अभी मैं इसको अपने एक्शन कैमरा में लगा के देखने वाला हूँ कि कैसा निकलता है। ये फ़ैन भी ऑन कर दिया है, फ़ैन के नीचे ही खड़ा हूँ मैं ऑलरेडी। ये अभी मैं फ़ैन से दूर हो गया, फ़ैन से दूर, अब मैं फ़ैन के पास जा रहा हूँ। होपफुली थोड़ा बहुत आइडिया तो लग ही जाएगा इससे कि कितना आवाज़ आ रहा है, कितना नहीं आ रहा है। माइक को मैंने अभी कॉलर पे यहाँ पे लगा रखा है। मैं बाहर जाके टेस्ट नहीं कर पा रहा हूँ बिकॉज मेरा हेलमेट अभी यहाँ पे नहीं है। उसमें मैं माउंट करके जाता, मैं रोड टेस्ट करता, बट हाँ, मैं एक बार रोड टेस्ट भी करके दोबारा मैं इस वीडियो को अपलोड करूँगा देख के। तो दोस्तों, जहाँ हमें जाना है वो 7 किलोमीटर का रास्ता है। ये कितना मोटा हो, अलग से हाईलाइट होता है। गुड मॉर्निंग दोस्तों। क्या करूँ मैं अपने पेट का। कहाँ जा रहे हैं आज? माल नहीं मिला ना, पता नहीं कहाँ। नींबू देखिए आप, नींबू देहरादून के नींबू है ये नहीं, ये अमरूद है, सॉरी, ये अमरूद है, ये नींबू है, ख़ास देहरादून से। पहले स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जाना है, उसके बाद बाकी जगह में जाना। तो दोस्तों, गाड़ी में 2-4 काम करवाने थे मुझे, जो थोड़े बहुत काम थे वो करवा लिए हैं। और भाई वो ब्रश उठा देना सर, चेन वाला ब्रश। यही वाला इतना गंदा हो गया। चलो ये फिर से चले सफर पे, फिर से निकले हम, लेकर हम दीवाना दिल, फिरते हैं मंजिल। बारिश ज़्यादा होने वाली है, जल्दी घर पहुंचना पड़ेगा, क्योंकि ये जो माइक्स होते हैं, ये कैमरा में वो लगा हुआ है, फ्रेम क्या बोलते हैं, गार्ड के लिए वो लगा हुआ है, गार्ड होता है चौड़ा सा, वो लगा हुआ है। तो
जब हम इसमें माइक या कुछ भी लगाते हैं, चाहे पायलट लगाए भाई, उसका जो पोर्ट है सी टाइप पोर्ट वो ओपन हो जाता है बारिश में उठने के लिए, तो वो खराब कर सकता है उसको। तो मुझे ज़्यादा हो जल्दी से जल्दी घर पहुँचना पड़ेगा। ये बाइक में कोई सामान नहीं, कितना अच्छे से बैलेंस हो रखा है, क्या बोलते हैं उसको, जो प्रॉपर मुझे ट्रायंगल बनता है बैलेंस वाला, एकदम अच्छे से बना हुआ। ये सेंटर वाइलेट वॉबल नहीं कर रहे हैं।